आप लोगों ने ये मीम्स तो सुनी होगी कि मौलवियों ने 70s में कहा कि लाउड स्पीकर हराम है 80s में कहा कि टीवी हराम है 90s में कहा कि वीडियो हराम है और आज 2024 के अंदर कहते हैं कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो क्या वजह है जानेंगे इस वीडियो में और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कम्पेयर करने वाला हूँ मेम्बर और यूट्यूब को तो चलो जानते हैं मेरा नाम है सिराज और इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे यूट्यूब के बारे में और मिंबर के बारे में डिस्क्लेमर आपको दे दूँ मिंबर की बहुत बड़ी फज़ीलत है मैं यहाँ पर इन दोनों को कंपेयर इस वजह से नहीं कर रहा हूँ कि कौन बेहतर है बल्कि इस वजह से कंपेयर कर रहा हूँ कि जो चीज़ें हमें मिंबर पर अलाव होनी चाहिए थी आज वो मिंबर पर अलाउ नहीं है और वही चीज़ें जो YouTube पे हमें आज अलाउ है तो कौन कौन सी चीज़ें हैं जो हम मंबर पर इजीली नहीं बोल सकते YouTube पे बोल सकते हैं और कौन कौन सी चीज़ें जो हमें मिंबर पे कहनी चाहिए थी जो हम नहीं कह सकते और क्या वजह है कि लोग अपने लोकल ओलमा के बयान को छोड़ के यूट्यूब ओलमा के बयान सुन रहे हैं ये तमाम चीज़ें जानेंगे इस वीडियो के अंदर और दोनों के प्रो और कौन से तो यहाँ पर बयान करेंगे दोनों चीज़ों को लेकिन याद रखिए बयान करने का मकसद ये नहीं है कि मिंबर के दर्जे को नीचे गिराना मिंबर हमेशा ऊपर रहेगा लेकिन जो चीज़ें होनी चाहिए थी ना होने की वजह से आपको यहाँ पर उसकी सफाई दी जाएगी तो सबसे पहले आपको हदीस से बता दूँ कि मिंबर के बारे में कितनी हदीसें आई हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर के बारे में क्या फरमाया है? हदीस में आया कि आप वसल्लम ने फरमाया कि मेरे घर और मिंबर के दरमियान में जन्नत का टुकड़ा है और मिंबर एक ऐसी जगह है जहाँ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दिया करते थे बयान किया करते थे और मिंबर जब नहीं था उससे पहले आप एक दरख्त के सहारा लेकर बयान करते और खुतबा देते जब मिंबर बन गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पे चले गए तो ये दरख्त रोना शुरू हो गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे तसल्ली दी उसके बाद में वो खामोश हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि मेरा ये मिंबर और मेरा हौस जन्नत के बाग़ों में से एक बाग है तो हम सब जानते हैं कि मिंबर की एक बहुत बड़ी फ़जीलत है बल्कि मिंबर एक शयार इस्लाम है इस्लाम की निशानी है तो फिर से आपको बता दूँ यहाँ पर कंपेयर करने का मतलब फज़ीलत को बयान करना नहीं है बल्कि जो चीज़ यहाँ पर एडवांटेज के तरीके से हो सकती है नहीं हो रही है तो इसी वजह से आपके सामने ये चीज़ बयान करेंगे तो सबसे पहला सवाल यह है कि मिंबर का हकदार कौन है क्या सिर्फ आलिम मुफ्ती ही बयान कर सकते हैं मिंबर के ऊपर या फिर कोई भी आके यहाँ पर बयान कर सकता है तो जवाब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी मिंबर को नहीं छोड़ा मुसल्ले को नहीं छोड़ा जब तक कि आप हयात रहे जिंदा रहे आपने ख़ुद ही नमाज पढ़ाई खुद ही बयान किया खुद ही खुतबा दिया फिर आपके बाद में हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तन ने नमाज़ पढ़ाए खुतबा दिया तो मतलब कि जिस ज़माने के जो बड़े अहदे वाले आलिम या फिर मुफ्ती हो उन्हीं का हक होता है कि मिंबर पर हक़ के साथ में बयान करे खुदबा करे और आज मिंबर पर क्या हो रहा है कि जो हमें सस्ता मिले हमारी बात सुनने वाला मिले उसे इमामत के लिए रख दिया जाए उनके अहदे को उनके इल्म को उनके जहानत को नहीं देखा जाता बल्कि आपकी बात मानने वाला आपको मिल गया कोई भी आलिम तो आप उसे रख लोगे और दूसरी एक बात यह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी मिंबर को नहीं छोड़ा और न किसी और को चांस दिया कि भाई आप आ गए हो आप बयान कर दो नहीं आपने सबकी फजीलतें बताई कि ये अच्छा है ये इसमें अच्छा है वो इसमें अच्छा है लेकिन मिंबर छोड़ के कभी किसी को चांस नहीं दिया हजरत हज़र अबूक सदी को चांस दिया आप जब बीमार हो गए तो चांस दिया कि आप नमाज पढ़ाओ और यहाँ पर क्या हो रहा है कि कोई भी आ गया आज एक जमात आ गई चलो आप बयान कर दो दूसरे इलाके के कोई मौसम आ गए आप बयान कर दो हाँ अगर अहदे में बड़े हैं तो ठीक है लेकिन हर किसी को मंबर देना एक मरतबा अगर किसीदे वाले को बिठा दिया जाए तो उसकी जिम्मेदारी ये है कि पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं जब तक के उस मस्जिद के मेंबर को संभाला है जब तक के ज़िंदगी है उस मस्जिद के मेंबर को संभालना है तो ये तो ऐसा ही हो गया जैसे कि YouTube के अंदर होता है YouTube में क्या होता है कि कोई भी अपना चैनल खोल के कुछ भी बयान कर सकता है कुछ भी बोल सकता है नाच गाने कर सकता है तो वैसे ही जो चीज़ YouTube पे हो रही है आज वो मेंबर पे होने लगी दूसरा कंपैरिजन ये है कि YouTube पे एक आप ब्रॉड ऑडियंस पे रीच कर सकते हैं एक बड़ी ऑडियंस को आप अपनी बात पहुँचा सकते हैं लेकिन मस्जिद के अंदर लिमिटेड ऑडियंस को आप अपनी बात पहुँचा सकते हैं जो शख्स मस्जिद में आएगा बयान सुनने के लिए या नमाज़ पढ़ने के लिए आप उसी को अपनी बात पहुंचा सकते हैं तो यहाँ पर आपको एक बात बताऊँगा जो होनी चाहिए थी नहीं हो रही है अगर जुम्मा के बयान में आप एक कैमरा लगा दें और यूट्यूब पर उसे लाइव कर दें या फिर बाद में अपलोड कर दें तो ये पूरी दुनिया के अंदर पहुँच जाएगा तो इसमें डबल चीज़ हो जाएगी मिंबर पे बैठ के आप बयान कर रहे हो लोकल लोग भी सुन लेंगे और पूरी दुनिया भी सुन लेगी और हमारे एशियन मल्क के अंदर जैसे कि इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश के अंदर मस्जिद के अंदर कैमरा लगाना गुना समझा जाता है मैं बहुत सारे मुल्कों के अंदर सफ़र कर चुका हूँ कैनेडा के अंदर ट्रिजार्ट के अंदर और इंडोनेशिया मलेशिया के अंदर वहाँ बाकायदा टीवी लगे होते हैं कैमरा लगे होते हैं जो कुछ भी बयान हो रहा है वो यहाँ के लोग भी सुनेंगे टीवी स्क्रीन पे भी दिखेगा और लाइव भी जाएगा तो ये एक एडवांटेज है जो यूट्यूब वालों के पास में है मेंबर के पास भी हो सकता है अगर इसे अप्लाई किया जाए आप यू एस कनाडा की हर मस्जिद के अंदर जाओ हर मस्जिद का अपना ख़ुद का चैनल होता है कैमरा सिस्टम होता है जो कुछ भी बयान होते हैं जुम्मे में मम्बर के ऊपर खुतबा होता है वो सब लाइव जाता है यूट्यूब के ऊपर अपलोड किया जाता है दूसरा एक फ़र्क आपको बताओ कि यूट्यूब के ऊपर कोई कुछ भी आके डाल सकता है चाहे बयान हो क़ुरान हो या फिर नाच गाना हो लेकिन मिंबर ख़ास तौर से एक्सक्लूसिव है बयानत के लिए इस्लामिक बातों के लिए कुरान और हदीस के लिए लेकिन आज यहाँ पर मिंबर के अंदर ये कमी आ चुकी है कि हमने कुरान और हदीस को बयान करना बिल्कुल कम कर दिया बल्कि किस्से कहानियाँ इधर उधर की बातें ज़्यादा होने लगी हैं इसी वजह से पब्लिक अपना हल निकालने के लिए यूट्यूब ओलमा को सुनने लगी कि हमारे मस्जिद के अंदर तो ये बताया ही नहीं जाता मेम्बर का एक बड़ा फ़ायदा अभी तक के बाकी है कि जो लोग मस्जिद में आके बयान सुनते हैं वो रूहानी कल्चर के साथ में उन्हें फ़ायदा होता है यूट्यूब पे ये चीज़ आपको नहीं मिलेगी तो इसके अंदर अभी तक के मम्बर बरकरार है और एक दूसरा एक फ़र्क है कि यूट्यूब के अंदर आपको अलग अलग ज़बान का अलग अलग लैंग्वेज का आपको ऑप्शन मिल जाएगा अगर मैं हिंदी के अंदर बात कर रहा हूँ उर्दू के अंदर बता रहा हूँ तो आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा इंग्लिश कैप्शन का या फिर दूसरी किसी भी लैंग्वेज का कैप्शन का आपको ऑप्शन मिल जाएगा या फिर ऑडियो डब मिल जाएगी लेकिन आपको मंबर के अंदर एक ही लैंग्वेज में मिलेगी और इसके भी हल हो सकता है जैसा कि मैंने बताया अगर यूट्यूब में उसका अपलोड कर दिया जाए तो इसे भी हल किया जा सकता है और मंबर पे एक बहुत बड़ा फ़र्क ये हो गया है कि मम्बर पे देखो अगर किसी आलिम से गलती हो जाए हम टोक नहीं सकते हालांकि कुरान में अगर कोई हाफिज़ नमाज के अंदर कोई कुरान गलत पढ़ ले टोकने का ऑप्शन है पीछे से लुकमा दिया जाता है गलत पढ़ लिया तो इमाम उसे सुधार लेता है लेकिन अगर बयान के अंदर कोई गलती करे तो कोई एक शख्स भी खड़े होकर नहीं कहता कि आपने गलत बोला यूट्यूब के अंदर ये ऑप्शन है अगर मैं कुछ भी यहाँ से बोल के चले जाऊँ कमेंट के अंदर लोग यहाँ पर बोल के जाएंगे कि ये सही नहीं है गलत है गाली देने लगेंगे लेकिन मंबर के ऊपर ये ऑप्शन नहीं है हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हज़रत उमर रजी अल्लाह के ज़माने में दूसरे तमाम खलीफा के ज़माने में ये ऑप्शन था हज़रत उमर का वाक्य बताओ कि आपने कुछ बात कही एक बूढ़ी औरत ने खड़े होकर आपकी तस्हीह की कि ये ऐसा नहीं बल्कि ऐसा है तो हज़रत उमर ने उसे तस्लीम कर लिया हज़रत उमर इतने ग़ुस्से वाले लेकिन फिर भी लोग वहाँ पर माहौल ऐसा था कि खड़े होकर गलती बताने के लिए मौजूद थे यहाँ पर अगर आज आप किसी आलम के बयान के अंदर गलती निकालने जाओ तो कल से आपको मस्जिद में आना बंद कर दिया जाएगा कमेटी वाले ट्रस्टी आपका मस्जिद के आना अंदर बंद कर देंगे और मंबर होना चाहिए ख़ास तौर से क़ुरान हदीस को बताने के लिए एक इमाम 10 या 20 साल मिंबर के ऊपर बयान करता है लेकिन मुश्किल से कुरान पूरा तर्जमा के साथ लोगों को बता पाता है पूरी ज़िंदगी जुमा जुमा जो बयान होते हैं वो किस्से कहानी में गुजर जाते हैं कुरान और हदीस की बात तो बहुत कम होती है टॉपिक ज़रूर होगा कि एक कुरान आयत ली जाएगी एक हदीस ली जाएगी और उसी के ऊपर बीस मिनट पच्चीस मिनट अपनी तरफ से बयान किया जाएगा और बीस पच्चीस साल एक इमाम मस्जिद के अंदर पूरा कुरान तर्जमा लोगों को नहीं बता पाता हालाँकि आप सलील वसलम ने तेईस साल में पूरा कुरान भी लोगों तक पहुँचा दिया इतनी सारी हदीस भी लोगों तक के पहुँचा दी अपनी सुनत अपने अमाल भी लोगों तक के पहुँचा दिया, और साहबा ने इसे तमाम चीज़ को ले के सेफ भी कर लिया यूट्यूब पर गाइडलाइंस होती है कि आप ये चीज़ नहीं कर सकते ये चीज़ करोगे तो आपको स्टाइक आएगी आपका चैनल डिलीट हो जाएगा यहाँ पर अल्लाह ताला की तरफ से तो गाइडलाइन है कि मिंबर के ऊपर ये चीज़ नहीं की जा सकती लेकिन उसके अलावा जो एक ख़राब चीज़ है वो है ट्रस्टी की गाइडलाइन कि आप ये नहीं बोल सकते हमारे ख़िलाफ़ नहीं बोल सकते अगर हम गलत कर रहे हो तो ये एक चीज़ जो मिंबर पे होनी चाहिए आज नहीं हो रही है कि इमाम साहब फ्रीली किसी गलत चीज़ को बोल नहीं सकता जब तक कि ट्रस्टी की परमिशन ना हो और जैसे कि मैंने कहा कि इमाम मर्तबे वाले नहीं रखते बल्कि सैलरी वाले रखते हैं कि भाई जो हमें अच्छा सस्ता इमाम मिल गया जो हमारी सब बातें सुनने वाला हो हमारे ऊपर ऑब्जेक्शन नहीं उठाने वाला हो सवाल नहीं करने वाला हो ऐसे को हम इमाम रखेंगे ना कि इल्म वाले कोहदे वाले को जहन वाले को इमाम रखेंगे दूसरी एक बहुत बड़ी चीज़ ये है कि एक यूट्यूबर हमेशा चाहता है कि उसके फॉलोवर बढ़े आज एक हज़ार है तो कल दस हज़ार हो जाए एक लाख हो जाए एक मिलियन हो हर यूट्यूबर की ये तमन्ना होती है ख्वाहिश होती है लेकिन इमाम साहब की ये ख्वाहिश आज नहीं रही इमाम ये नहीं चाहता कि आज मस्जिद में पाँच लोग आ रहे हैं तो दस आ जाए बीस आ जाए पूरे मस्जिद आ जाए वो कहते हैं कि हमें तो नमाज़ पढ़ाने से मतलब है जितने भी लोग आए हालांकि इमाम की जिम्मेदारी होती है कि मस्जिद में लोगों को बढ़ाए मस्जिद में फॉलोवर को बढ़ाए जिस तरह से एक यूट्यूबर की एक ख्वाश होती है कि हमारे फॉलोअर बड़े वैसे ही इमाम साहब की खाश होनी चाहिए कि हमारी मस्जिद हमेशा फुल होनी चाहिए फॉलोअ बढ़ते रहना चाहिए यूटूब के बहुत सारे नुकसान हैं मैं यहाँ पर फजीलत तो बयान नहीं कर रहा जैसा कि शुरू में कहा मैं यहाँ पर जो चीज़ नहीं हो रही है जो चीज़ होनी चाहिए जो जो चीज़ अच्छी है वो चीज़ आपको यहाँ पर बयान कर रहा हूँ अभी यूट्यूब में देखो डिसएडवान्टज भी बहुत सारे हैं आप अगर किसी आलिम का अच्छे आलिम का वीडियो भी आप देखो आप डिस्टैक हो जाओगे एड्स की वजह से या फिर किसी नोटिफिकेशन की वजह से तो ये एडवांटेज है वहाँ पर आपको माहौल नहीं मिलेगा जो मस्जिद के अंदर मंबर के अंदर आपको जो रूहानी माहौल मिलता है यहाँ पर यूट्यूब में आपको वो माहौल नहीं मिलेगा मस्जिद के अंदर दूसरे लोगों दूसरे मुसलमानों से मिलना जुलना होता है कम्यूनिटी बिल्ड होती है यहाँ पर यूट्यूब पर आपकी ये कम्यूनिटी बिल्ड नहीं होगी और मस्जिद एक अच्छी जगह है बाबर का जगह है आप बयान ना भी सुनो मस्जिद के अंदर जाके बैठोगे तो भी आपको सवाब मिलेगा यूट्यूब पे आप बयान ना सुनो खाली फोन हाथ में लेके बैठे रहो तो आपको सवाब नहीं मिलेगा और शुरू के अंदर जो मैंने कहा कि लोग अपने लोकल ओलमा के बयान के बजाय यूट्यूब में ओलामा के बयान क्यों सुनते हैं लोगों को अपने मसले का हल नहीं मिलता तो फिर वो दूसरे लमा के पास में जाते हैं जैसे अगर आपको कोई बीमारी हो आप किसी डॉक्टर के पास जाओ अच्छा नहीं हो रहा है तो आप डॉक्टर चेंज कर लोगे वैसे ही लोगों का हाल है कि अगर आपको लोकल ओलमा से ये चीज़ हल नहीं हो रही है तो फिर लोग दूसरे लमा को ढूंढेंगे कि अक्सर लोग अपने मसले यहाँ पर कमेंट के अंदर लिखते हैं कि भाई हमें यह चीज़ माननी है ये चीज़ जाननी है तो उसका हल बताइए और मस्जिद के अंदर उसका हल नहीं होता YouTube के अंदर आप जिस टॉपिक का आपको हल चाहिए आप टॉपिक सेलेक्ट करो आपको हल मिल जाएगा बयान मिल जाएगा दूसरी बात कि कनेक्शन भी बिल्ड नहीं हो पा रहा है कि अगर आपको वहाँ पर लोकल मसले का हल नहीं मिल रहा है इमाम साहब से तो आपका इतना कनेक्शन भी नहीं है कि आप जाके वो इमाम साहब से पूछो या फिर इमाम साहब के पास इतनी सलाहियत नहीं है कि आपको उसका जवाब दे सके क्योंकि इमाम रखा जाता है जैसे कि कहा सैलरी बाइज और ये मैं डिफेंड इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि मैं एक यूट्यूबर हूँ इंटरनेट तो अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है आप अपनी बात को दुनिया में किसी भी कोने तक के पहुँचा सकते हो मुझे एक यूटूब का सबसे बड़ा जो फ़ायदा नज़र आता है आप ये बयान वगैरह गाइडलाइन वगैरह सब भूल जाओ एक सबसे बड़ा जो फ़ायदा नज़र आता है कि मैं अपनी बात दूसरे मजहब वालों को भी पहुँचा सकता हूँ जब मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है कोई गैर मुस्लिम आके यहाँ पर गाली दे के जाता है क्योंकि देखो इसकी वजह बताओ आपको वो गाली दे के गया मतलब कि वो वीडियो सुन के गया जो वीडियो के अंदर कहा गया है वो सुन के गया अब हमारा काम तो अल्लाह ताला ने कहा कि आप लोगों तक के पहुंचाओ हिदायत देना ना देना ये अल्लाह ताला के हाथ में मतलब कि वो सुन के गया हमारा काम पूरा हो चुका मुझे बहुत खुशी होती है तसल्ली होती है कि मेरी बात गैर मुस्लिम तक के पहुँच गई या जो हमारे अकीदे के खिलाफ़ है उन तक के पहुँच गई तो ये था फ़र्क मेम्बर और यूट्यूब का मम्बर हमेशा अफजल रहेगा क़यामत तक के क़यामत के बाद में भी उसकी फजीलत रहेगी कोई डाउट नहीं है लेकिन जो चीज़ें मैंने बताई कि ये चीज़ होनी चाहिए मंबर के ऊपर नहीं हो रही है अगर आप ये वीडियो सुन रहे हो तो ट्रस्टी तक के वीडियो पहुँचाओ तक के वीडियो पहुँचाओ अगर आप खुद इसमें कुछ कर सकते हो अगर आप एक ट्रस्टी हो तो इसे अप्लाई करो और अगर आप किसी आलिम को जानते हो तो उन्हें भी ये भेज दो और अगर आप कुछ इसके अंदर कर सकते हो अपने ज़रिए से इसके अंदर सुधार ला सकते हो तो आप इसे करने की कोशिश करें तो होप आपको इस मीम्स के सवाल का जवाब मिल गया होगा कि आलिम 2024 के अंदर ये कह रहे हैं कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो